आज 70% लोग प्राइवेट अस्पतालों में जाने के लिए मजबूर हो गए अरविंद केजरीवाल की सरकार में। 10 साल से इनकी सरकार थी, महिलाओं को 1000 रुपये महीना नहीं दे पाए। पंजाब आपके साथ लगता है, पूछिए पंजाब को 2 साल हो गए, क्या दिए वहाँ पे पैसे? किसी महिला को नहीं दिए 1000 रुपये। और अब चुनाव आया तो नौटंकी शुरू कर दी। दिल्ली में पहले कहते थे कि पंजाब से प्रदूषण आता है, पराली जलती है, अब तो पंजाब में इनकी सरकार है, क्यों नहीं बंद करवा पाए? पहले अरविंद केजरीवाल 10 साल पहले खांसते खांसते दिल्ली आए थे, आज पूरी दिल्ली खांस रही है।